आज हम एक नई श्रृंखला के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो चलिए चलते हैं इस नई श्रृंखला की तरफ, जहां हम जानेंगे प्राकृतिक आपदाओं के बारे में। तो आज हम जानते हैं बवंडर के बारे में, जो एक प्राकृतिक आपदा है। तो जानते हैं बवंडर कैसे आता है और इसके क्या क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं। एक बवंडर हवा का एक हिंसक घूर्णन स्तंभ है जो एक गरज के साथ जमीन तक फैलता है। ये बड़ी इमारतों को नष्ट कर सकते हैं, पेड़ों को उखाड़ सकते हैं और वाहनों को सैकड़ों गज तक उड़ा सकते हैं। जब खाड़ियों की गर्म नम हवा और शांत शुष्क हवा, जब ये दो वायु के द्रव्यमान मिलते हैं तो ये वायुमंडल में अस्थिरता पैदा करते हैं। हवा की दिशा में बदलाव और बढ़ती ऊंचाई के साथ हवा की गति में वृद्धि से निचले वातावरण में एक अदृश्य क्षैतिज कताई प्रभाव पैदा होता है। अपड्राफ्ट के भीतर बढ़ती हवा क्षैतिज से ऊर्ध्वाधर तक घूर्णन हवा को झुकाती है। रोटेशन का एक क्षेत्र 2 से 6 मील चौड़ा अब तूफान के माध्यम से फैलने लगता है। बवंडर एक पारंपरिक फनल आकृति के रूप में या एक पतली रस्सी की तरह दिखाई दे सकता है। कुछ में उनके लिए एक मंथन धुएं के रंग का नजर आता है और अन्य में एकाधिक भंवर होते हैं जो एक सामान्य केंद्र के चारों ओर घूमते हुए छोटे व्यक्तिगत बवंडर हैं। विश्व इतिहास में सबसे घातक बवंडर 26 अप्रैल 1979 को बांग्लादेश में दौलतपुर शनिवार का बवंडर था, जिसमें लगभग 1300 लोग मारे गए थे। तो अगली वीडियो में हम एक और अन्य प्रकार की प्राकृतिक आपदा के बारे में जानेंगे। तो जुड़े रहिए हमारी वेबसाइट गुरुशाला के साथ।